Hello everyone, I welcome you all to Manu Law Classes Current Affair Analysis. In this particular video, we will discuss August 4, The Hindu, Delhi edition newspaper. Our main topic of concern for today is ban on import of laptops and tablets. Then we will discuss about the Great Nicobar project. Then we will discuss about the FCRA permit and what is FCRA. Then there is a news on Jharkhand competitive exam bill, and in the editorial section there is a news on the nuclear deterrence and on Ayush industry or the Ayush sector. And similarly, we have news on biodiversity conservation amendment bill in the text and contest section, and then we will discuss about the Niger coup. So these are few important topics which we will discuss in today's newspaper. So first, we will start our discussion with the very first news, that is about government imposes curb on import of laptops and tablets. So here, the Union government on Thursday, it has restricted all the imports of laptops and tablets and all-in-one and small factor personal computer requiring license for these products to be brought into the country and sold to the consumer. So basically, this move is expected to particularly impact the short-term laptop availability from the laptop brand that rely on the assembly abroad, such as Dell, HP, Lenovo. So this notification basically, it restricted that all the small personal computers, small laptops or all the tablets type of thing, they won't be now imported. And there will be a restriction on import as it will hit the short-term availability of these laptops and it will actually boost the domestic sector, and hence this particular impose has been placed. Moving further toward our next important article, that is coming in from the Andaman Nicobar sector, and here we will discuss about the Great Nicobar project. So the center ambitious 72,000 crore Great Nicobar project, it may see 9.64 lakh and not 8.5 lakh tree felling and enable the construction of the transshipment ports, an international airport, a township and 450 MVA gas and solar based nuclear power plant on the Great Nicobar Island. So here, under this particular project, there will be environment degradation as so many trees will fall in for constructor of this port, airport, township, and to develop the or to economically develop the Nicobar, we will compromise the rich biodiversity. Now, there is a possibility that fewer trees will fall, but definitely there will be a fall of quite number of trees, as because of this project, it requires 130 square kilometer of the forest. And that's why there is a need of the clearance or the environmental clearance which will be needed. And hence, it has been till now challenged in NGT tribunal that there will be a lot of damage to the biodiversity. And based on that, we will see that what will happen, as this project is strategic importance because Nicobar is a section which is quite important for India. And development of Nicobar section is also an important priority for government. But there is also a need to balance this particular environment, and that's why there is a challenge on NGT that how it will give its decision. So this is about this particular news. Now we will discuss about our third news, that is the Save the Children loses its FCRA permit. Save the Children is an NGO or a UK based NGO. It has withdrawn the permit under the FCRA or the Foreign Control Regulation Act. Now we will discuss about what is FCRA, because it has been in news and you should know about the basics of FCRA. So first, talking about FCRA, it means Foreign Contribution Regulation Act. This is enacted during the emergency in 1976 amid the apprehension that foreign power were interfering in India's affair by pumping money into the country through independent organization.
and this particular act or this particular law, it sought to regulate the foreign donation to individual as well as to the associations. Those NGOs, those who are receiving the foreign donations, so it will be regulated or it will be regulated under this particular FCRA Act. So there has been amendment in the year of 2010. Amended FCRA Act was enacted in 2010, and it was basically to consolidate the law on utilization of the foreign fund. How you are utilizing this foreign fund which you are receiving from foreigners or foreign countries. So, to prohibit their use, if you are receiving any fund and you are using in anti-national activities or that thing which is not in national interest, so you will be banned or you will, this foreign contribution will be banned. So, that's why in the 2010 FCRA amendment, the foreign fund, it was, its use was basically regulated, and in that, no money which is received from the foreign contribution can be used for anything which is detrimental to the national interest. It was again amended in the year of 2022, and it gave government a tighter control and scrutiny over the receipt and utilization of the foreign fund by the NGOs, because maximum fund are received by the NGOs. So how they are receiving, from where they are receiving, they have to give all the details to the government. So, this is about the FCRA. You should know about it. What is FCRA? Because it is in news. And it will come in news quite since a long time, and it will be there because it is a very important topic. Moving further toward our next important article that is coming in from Jharkhand. As we have already seen, there has been a news that Rajasthan government, it has passed a bill which will basically increase the penalty, or it can lead to life imprisonment if any exam paper is leaked. On a similar ground, Jharkhand has also introduced a bill which is basically to pass the check exam cheating. So here, the Jharkhand Competitive Examination Bill 2023, it mandates a strict provision of the life imprisonment and a fine up to 10 crore in case of cheating of the competitive exam. So, if someone cheats, it has to pay either 10 crore or life imprisonment or both. So, the bill was passed on the 5th day of the ongoing monsoon session. Jo waha pe monsoon session chal raha tha, aapka legislative assembly ka, usme ye bill pass hua. Just know there are two states which has passed such bill. Ek to Rajasthan hai, jo paper leak ke liye jinhone basically pass kiya hai. और यहाँ पे झारखंड जो है इसने चीटिंग के लिए पास किया. जस्ट रिमेम्बर द स्टेट नेम. मूविंग फर्दर टुवर्ड आर नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट आर्टिकल दैट इज कमिंग इन फ्रॉम द एडिटोरियल सेक्शन, एंड हियर वी विल डिस्कस अबाउट द न्यूज ऑन न्यूक्लियर डिटरेंस और न्यूक्लियर सिग्नल. सो एज वी नो दैट देयर हैज बीन अ कंफ्लिक्ट इन यूक्रेन एंड रशिया, और यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन बहुत ज्यादा आपका न्यूज में आता है. कई बार रशिया ब्लेम करता है, क्लेम करता है कि वो न्यूक्लियर वेपन यूज कर सकता है. तो न्यूक्लियर एस्केलेशंस, ये जो है मेजर न्यूक्लियर पावर के बीच में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है. तो यहाँ पे ऑथर इसी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि हाउ दिस न्यूक्लियर डिटरेंस पॉलिसी इज इम्पॉर्टेंट, वॉट रशिया इज डूइंग, एंड वाई द वेस्ट कंट्रीज दे आर out of the scene. They are not directly helping Ukraine, but indirectly helping by providing them all the like necessities or the all the weapons, these things. So ye aapka is article mein discuss kiya gaya hai. So as we know, cold war ke baad US aur Russia nuclear rivalry ko ek back seat mein rakha hai. Kabhi bhi kisi ne after the cold war, they have not used nuclear power against each other. Now instead, North Korea, Iran and India, Pakistan, they got attention because of their nuclear stability policy during the Cold War. अब यहाँ पे बात आती है, USA और रशिया ने कैसे बैलेंस किया है. अगर हम डिटरेंस फेलियर की बात करें तो जून 2021 में US और रशियन प्रेसिडेंट्स जो बाइडेन एंड व्लादिमिर पुटिन रिस्पेक्टिवली, दे मेट इन जेनेवा. न्यूक्लियर आर्म्स कंट्रोल यहाँ पे सबसे बड़ा प्रायोरिटी था इन दोनों प्रेसिडेंट का, लेकिन यहाँ पे कोई खास प्रोग्रेस नहीं मिला. देयर वाज नो प्रोग्रेस विच वाज प्रूव. सो हियर द कंसर्न ग्रू अबाउट द रशियन ट्रूप्स प्रेजेंस इन द बेलारूस ऑन द यूक्रेनियन बॉर्डर,
and the Central Intelligence Agency Director Bill Burns flew to the Moscow. और यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि there can be a use of nuclear weapon in this war. June 2022 में US Secretary of State Antony J. Blinken ये आपके Foreign Minister से मिले थे, रशिया के Foreign Minister Sergey Lavrov जेनेवा में, और इन्होंने एक मैसेज रिइटरेट किया था कि देयर विल बी लाइक दे वोंट यूज न्यूक्लियर वेपन और समथिंग लाइक दैट. और यहाँ पे फरवरी 24 में रशिया ने अपना स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन यूक्रेन में स्टार्ट किया, और यहाँ पे यूएस का अटेम्प्ट किया था कि इस रशियन एग्रेशन को फेल करना और यहाँ पे यूक्रेन की इनडायरेक्टली हेल्प करना, क्योंकि अगर डायरेक्टली हेल्प करेंगे तो दे हैव टू डिप्लॉय नेटो फोर्स, बट दे आर नॉट डिप्लॉइंग नेटो फोर्स इन यूक्रेन, सो दे आर हेल्पिंग इनडायरेक्टली. सो अगर नेटो की बात करें, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसके लीडर्स मीट में भी यहाँ पे इनका रिस्पॉन्स ये था कि दे डोंट वॉन्ट थर्ड वर्ल्ड वॉर. ओके, सो दैट्स वाई दे आर नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्विंग इन द वॉर, बट दे आर बेसिकली जस्ट इनडायरेक्टली हेल्पिंग इट. तो अगर डायरेक्टली हो जाएगा, नेटो डायरेक्टली आ जाएगा, तो यहाँ पे थर्ड वर्ल्ड वॉर के पूरे पूरे चांसेस है, बट यहाँ पे नेटो थर्ड वर्ल्ड वॉर नहीं चाहता है. सो यहाँ पे अगर बात करें रशियन रिजर्व्स की, तो यहाँ पे भी इनका जो भी आपका फाइनेंशियल एनर्जी रिलेटेड पॉलिटिकल सैंक्शंस हैं, ये सब इम्पोज किए गए एज अ बैन की यहाँ पे ये नेटो और रशिया कॉन्फ्लिक्ट में इनडायरेक्ट पॉलिसी, सैंक्शंस की पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया गया, ना कि डायरेक्ट स्टेप लेना सही समझा नेटो के लीडर्स ने. उसके बाद सप्लाई ऑफ द एम्यूनिशन एंड सम सिस्टम विच यूक्रेन फोर्सेज वर फेमिलियर विद, दिस वॉज गिवन टू यूक्रेन. सो यहाँ पे नेटो ने डीपन तो किया है अपना इन्वॉल्वमेंट, बट यहाँ पे साथ में उन्होंने डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुए हैं. सो यहाँ पे नेटो ने कौन कौन से वेपन्स प्रोवाइड किए थे, जैवलिन एंड स्ट्रिंजर मिसाइल, पेट्रियोट मिसाइल, लॉन्ग रेंज हिमार्स, स्टॉर्म शेडोज, स्कैल्प लॉन्ग रेंज मिसाइल एंड F-16s. नाउ दिस वॉज देयर वॉज एन अटेम्प्ट बाय रशिया टू डिटर नेटो इन्वॉल्वमेंट, बट इट हैज फेल्ड. तो यहाँ पे 7 फरवरी 2022 में मिस्टर पुटिन ने वॉर्न किया था कि अगर क्रीमिया सेक्शन को ये लेना चाहता है, यूक्रेन फोर्सेस लेना चाहता है क्रीमिया सेक्शन को, एंड इफ एनी वेस्ट पावर इज हेल्पिंग इट टू डू दैट, सो डेफिनेटली दिस विल बी अ डायरेक्ट वॉर. तो यहाँ पे डायरेक्टली किसी ने इन्वॉल्वमेंट नहीं किया है, बस इनडायरेक्ट तरीके से नेटो ने आपका यूक्रेन को हेल्प किया है. नाउ यूएस हैज इशूड ब्लंट वार्निंग टू रशिया यूजिंग द टेक्टिकल न्यूक्लियर वेपन, बट दिस हैज नॉट बीन डन सो फार. So here, their author is saying that there has been a Cold War lessons. Nuclear deterrence, यहाँ पे जो nuclear deterrence term use हो रहा है, इसका एक lesson मिला है हमें Cold War से, कि it is basically nuclear deterrence adds a conundrum with their huge arsenal that provided for assured second strike capability. Neither the US nor the Soviet Union has incentive to try surprise first attack. And this realization was crucial for facing the nuclear deterrence theory. So, यहाँ पे author is saying that both are deterring from using nuclear weapon, and that is the main reason they are basically learning from the Cold War era and after the two world wars which has happened. So, no one wants third world war, and everyone is moving toward this particular line of nuclear deterrence policy. So, this is it in this whole article. Now moving further toward our next important article, that is about India needs evidence-based ethics-driven medicine. अभी यहाँ पे अगर आप अभी हम टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट सेक्शन में पढ़ेंगे अबाउट द बायोडाइवर्सिटी अमेंडमेंट बिल, सो इन दैट आयुष मिनिस्ट्री इज गिवन एग्जेम्पशन. सो यहाँ पे आयुष मेडिसिनल सिस्टम को मेन स्ट्रीम हेल्थ केयर का एक पार्ट बनाना, और यहाँ पे यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज में एक डीकोलोनाइजेशन ऑफ मेडिसिन की तरफ मूव करना, ये कितना हद तक सेफ है, इसके बारे में यहाँ पे ऑथर बात कर रहे हैं. सो होम्योपैथी की अगर हम बात करें, इट डज नॉट मीट द स्टैंडर्ड, लेकिन जो इसके सपोर्टर हैं, दे हैव आर्ग्यूड इन द लैंसेट रीजनल हेल्थ फॉर एक्सपेंडिंग इट्स यूज बाय साइटिंग डिमांड इन डीकोलोनाइजेशन एंड डिसरिगार्डिंग इट्स फ्लॉस. सो यहाँ पे अगर एविडेंस की बात करें होम्योपैथी की, तो इट इज वेरी वीक, होम्योपैथी एफिकेसी बहुत वीक है. अगर हम एक होता है बीमारी जब होना, कोई भी डिजीज होना, तो उसके होने से पहले एक प्रिवेंशन टाइम होता है जब हम ऐसी मेडिसिंस का, आयुष मेडिसिंस का यूज कर सकते हैं. लेकिन जब हमें डिजीज हो गई है,
तो हमें उसको क्योर करना है, और उसमें सबसे इफेक्टिव क्या होती है, एलोपैथी मेडिसिन। तो यहाँ पे ऑथर यही कहने चाह रहे हैं कि आपके होम्योपैथी मेडिसिन की एफिकेसी कितनी है और उसकी सेफ्टी कितनी है। तो एफिकेसी होम्योपैथी मेडिसिन की बहुत वीक है। जो फर्स्ट केयरफुली कंडक्टेड वेल रिपोर्टेड डबल ब्लाइंड रेंडमाइज्ड कंट्रोल ट्रायल किया गया था नंबरबर्ग साल्ट टेस्ट में, इट नोटेड दैट द सिम्टम्स और द चेंजेस व्हिच होम्योपैथिक्स क्लेम टू ऑब्जर्व एज एन इफेक्ट ऑफ देयर मेडिसिन वर द फ्रूट ऑफ इमेजिनेशन सेल्फ डिसेप्शन एंड प्री कंसीव्ड ओपिनियन इफ नॉट फ्रॉड। तो यहाँ पे एविडेंस बेस्ड मेडिसिन लेडर जो है वो यहाँ पे ये फेल कर रहे हैं, और यहाँ पे कोई भी सेफ्टी कंसर्न के बारे में बात नहीं की गई है इसके कि कितना सेफ है, कितना एफिकेटली है। यहाँ पे बस क्लेम किया जा रहा है दे हैव नॉट पास दैट टेस्ट। सो इन दिस होल आर्टिकल इट इज टॉकिंग अबाउट दिस थिंग ओनली। सो यू हैव टू नो अबाउट व्हाट इज आयुष। आयुष इज इन न्यूज क्वाइट सिंस अ लॉन्ग टाइम। आयुष मिनिस्ट्री कब बनी थी इसको पढ़ लीजिएगा, और आयुष में कौन कौन से टाइप ऑफ मेडिसिन सिस्टम आते हैं ये सब आपको पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं अपने टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट सेक्शन में। यहाँ पे दो इम्पोर्टेंट न्यूज है। सबसे पहले देयर इज अ कूप इन नाइजर। सो नाइजर एरिया जो है वहां पे मिलिट्री कूप हुआ है। कूप का मतलब क्या होता है, इसको हिंदी में तख्ता पलट कहते हैं। जब आपका मिलिट्री जो है वो जो भी आपकी गवर्नमेंट पावर में है उसको हटा दे और यहाँ पे मिलिट्री का रूल हो जाए। सो दैट इज कॉल्ड कूप, कूप डी इटैट और कूप। सो कूप इज समथिंग वेयर द मिलिट्री पावर कम्स। तो यहाँ पे आपका जो नाइजर का मिलिट्री है इसने प्रेसिडेंट बेजोम इनको हटा दिया है, हिज फुल नेम इज मोहम्मद बेजोम, इनको हटा दिया है। और यहाँ पे बेसिकली उन्होंने रीजन क्या दिया है इस कूप का, कि इट वॉज डिटेरिएटिंग सिक्योरिटी सिचुएशन एंड देयर वॉज अ बैड गवर्नेंस, इट इंक्लूडेड करप्शन, इन्फ्लेशन एंड फूड इनसिक्योरिटी एंड दैट्स व्हाई दिस कूप हैपेंड। अब यहाँ पे जो ग्लोबल रिस्पॉन्स है कूप का उसकी बात करें तो यहाँ पे डेफिनेटली जितने भी आपके वेस्टर्न पावर हैं उन्होंने कंडेम किया है, इंक्लूडिंग यूएन, यूएस, यूरोपियन यूनियन एंड फ्रांस, इन सब ने यहाँ पे कंडेम किया है। बट जो नाइजर की पब्लिक है वो फ्रांस के अगेंस्ट है और वो रशिया के प्रो है, बट अगेन दे आर अगेंस्ट द कूप। सो हेयर देयर हैज बीन एक्सटर्नल इंटरेस्ट एंड वन मोर पॉइंट विच यू शुड नो that Niger is rich in uranium reserve. Okay, uranium reserve के लिए Niger बहुत ज्यादा famous है, और 25.4% जो आपका Niger है uranium EU countries और European Union countries को भेज रहा है। तो definitely interest यहाँ पे western power का भी है क्योंकि it is rich in uranium reserve and everybody need uranium in this era. So that's why यहाँ पे जो आपकी फ्रेंच हैं या जो आपकी वेस्टर्न कंट्रीज हैं दे आर नॉट हैप्पी विद दिस कूप। नाउ रशिया हैज आल्सो अर्ज्ड ऑल द साइड्स टू शो रिस्ट्रेन एंड रिस्टोर काम व्हाइल कॉलिंग फॉर मिस्टर बेजोम रिलीज, बट द पीपल आर टुवर्ड प्रो रशिया एंड दे आर एंटी वेस्टर्न, दे हैव एंटी वेस्टर्न फीलिंग। नाउ देयर रीजन और द रीजनल रिस्पॉन्स, अगर हम यहाँ पे अफ्रीका की बात करें, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की बात करें, तो रीजनल ग्रुप जो है उनका क्या रिस्पॉन्स है उसकी बात करें, तो ये जो आपका पूरा रीजन है अफ्रीका का, इट इज डिवाइडेड बिटवीन इकोवास एंड द नाइजर्स इमीडिएट नेबर ऑफ माली एंड बर्किना फासो। तो जो आपका अफ्रीकन यूनियन पीस एंड सिक्योरिटी काउंसिल है, अफ्रीकन यूनियन के बारे में मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है पिछले डीएनए में, जस्ट रिमेम्बर अबाउट अफ्रीकन यूनियन, कितने मेंबर्स हैं अफ्रीकन यूनियन में और अफ्रीकन यूनियन कब बना था, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखिएगा। तो अफ्रीकन यूनियन जो है उसने बोला है कि यहाँ पे रिसर्जेंस जो हो रहा है ये बहुत ज्यादा आपका कूप्स हो रहे हैं, बहुत ज्यादा इंसिडेंट्स देखने को मिले हैं कूप्स के, तो दिस इज नॉट समथिंग गुड, और यहाँ पे हमें फिर से देयर शुड बी जीरो टॉलरेंस फॉर दिस कूप एंड वी शुड रिस्टोर द डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्रेसिडेंट अगेन। बट इफ वी टॉक अबाउट माली एंड बर्किनो फासो रीजन विच इज एक्चुअली सराउंडिंग द नाइजर कंट्री, तो यहाँ पे दे हैव अनाउंस सॉलिडैरिटी विद द कूप मेकर्स। सो दीज आर द वेरीड रिस्पॉन्सेज फ्रॉम द रीजनल ग्रुप्स। सो जस्ट रिमेम्बर नाइजर, इट्स कैपिटल, नाइजर्स कैपिटल इज नायमी, ओके, जस्ट रिमेम्बर दिस, एंड देयर हैज बीन कूप
प्रेसिडेंट का नाम याद रखिएगा. दीज थिंग्स आर इम्पोर्टेंट. एंड वन मोर पॉइंट विच इज इम्पोर्टेंट इज यूरेनियम रिजर्व यहाँ पे बहुत ज्यादा है. ओके, नाउ देर इज अनदर इम्पोर्टेंट आर्टिकल दैट इज कमिंग इन फ्रॉम द बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल विच इज फेसिंग ऑपोजिशन. सो ऑगस्ट 1 में राज्यसभा ने पास किया था बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट बिल. और यहाँ पे आपका बायोडाइवर्सिटी अमेंडमेंट बिल जो है, दिस इज अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ द ट्राइबल पीपल. ओके, सो व्हाट आर द प्रॉब्लम्स विच पीपल आर सेइंग और व्हाई दिस बिल इज प्रॉब्लमेटिक, वी विल डिस्कस दैट इन दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. तो यहाँ पे जो एनवायरमेंट मिनिस्टर है भूपेंद्र यादव, ही हैज सेड कि ये जो बिल आपका अमेंड किया गया है, the main aim behind this is ease of doing business and promotion of the ayush in universe industry, that is ayurveda, yoga, naturopathy, yunani, siddha and homeopathy. to ayush industry ko promotion ke liye aur ease of doing business ko increase karne ke liye is bill ko amend kiya gaya hai aur biological diversity ko ek second place diya gaya hai. yahan pe access and benefit sharing मेन एम बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट का ये है, बट यहाँ पे इसको साइडलाइन कर दिया गया है और सिर्फ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए और प्रमोशन ऑफ द इंडस्ट्री, आयुष इंडस्ट्री के लिए इस बिल को रखा गया है, एज सेड बाय दिस पर्टिकुलर आर्टिकल और द ऑथर. अब ये जो बिल है ये क्यों इतना प्रॉब्लमेटिक है? बिकॉज ऑफ दिस टर्म कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज. सो ये बिल जो है ये एग्जेम्प्ट करता है कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज को और आयुष इंडस्ट्री को फ्रॉम बेनिफिट शेयरिंग एंड डिनाइंग लोकल कम्युनिटी बेनिफिट फ्रॉम एक्सेसिंग द बायोलॉजिकल रिसोर्सेज. ये कोडिफाइड ट्रेडिशनल नॉलेज जो है इसमें कोई क्लैरिटी नहीं है कि क्या इसका मतलब है, क्या इसका रीजन है, क्या इसका पर्पस है, कुछ भी इसमें डिफाइन नहीं किया गया है. और इसी के चलते आपका ये एक्सप्लॉइट कर सकते हैं जो भी आपकी लोकल कम्युनिटी है उनको एक्सेस करने से जो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज इसके अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है. अब यहाँ पे अगर हम एक्सपर्ट्स की सुने तो यहाँ पे जो आपका ये पर्टिकुलर एक्ट है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल, इट हैज सम प्रॉब्लम बिकॉज फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ द बेनिफिट ये कभी एंश्योर ही नहीं किया गया. और यहाँ पे ये डीक्रिमिनलाइज भी कर रहा है ऑफेंसेस को और यहाँ पे मॉनेटरी पेनालिटीज को ज्यादा पावर दिया गया है. मॉनेटरी पेनालिटीज से जो अभी आपका ऑफेंसेस है वो डील किया जा सकता है इंस्टेड ऑफ एनी क्रिमिनलाइजेशन और एनी इम्प्रिजनमेंट टाइप ऑफ थिंग. सो नाउ दिस एक्ट हैज बीन इम्प्लीमेंटेड, इट हैज टिल नाउ नॉट बीन इम्प्लीमेंटेड टू इट्स फुल एक्सटेंट, क्योंकि एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग कभी भी लोकल लोगों को मिला ही नहीं है. सो दैट्स व्हाई देयर हैज बीन अ डिसकंटेंट अमंग द लोकल कम्युनिटी एंड द पीपल अबाउट दिस प्रॉब्लम एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग. And that's why they are against this bill and opposition is against this bill. Moving further toward our next important article that is coming in from the world affairs, and here we will discuss about the world news. And here the news is about Pakistan approving signing of the security pact with US. CISMOA, ये नाम याद रखिएगा, इट इज अ फाउंडेशनल एग्रीमेंट दैट यूएसए साइन विद इट्स अलाइज एंड द कंट्री विद विच इट वॉन्ट टू मेंटेन क्लोज मिलिट्री टाइक्स एंड इट प्रोवाइड लीगल कवर फॉर द सेल ऑफ द मिलिट्री इक्विपमेंट. सो हेयर पाकिस्तान कैबिनेट ने अभी अप्रूव किया है, इट विल साइन अ न्यू सिक्योरिटी पैक्ट विद यूएस एंड इट इज अ मूव विच इंडिकेट लाइक प्रेस कॉपरेशन विद द डिफेंस सेक्टर बिटवीन द टू नेशन. And this is also a point of concern for both USA, China and India. क्योंकि इतना ज्यादा क्लोजनेस यूएसए का पाकिस्तान के साथ, इट कैन अफेक्ट इट्स रिलेशनशिप विद चाइना एंड इंडिया. सो द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर डील इज CISMOA, दैट इज कम्युनिकेशन इंटर ऑपरेबिलिटी एंड सिक्योरिटी मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट. इट इज CISMOA और यहाँ पे इसने साइन किया है और इसके थ्रू आपका जितना भी जैसे मिलिट्री टाइज होगा, साथ में मिलिट्री इक्विपमेंट का जो सेल होगा उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी. तो ये सारे इसको बेनिफिट मिलेंगे पाकिस्तान को. नाउ दिस अग्रीमेंट वॉज फर्स्ट साइन बिटवीन द ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर ऑफ द पाकिस्तान एंड द यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस इन अक्टूबर 2005 फॉर 15 ईयर्स एंड इट एक्सपायर्ड इन 2020. अब यहाँ पे इसको
फिर से रिन्यू किया गया है इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को, और इसके थ्रू मिलिट्री हार्डवेयर जो है वो पाकिस्तान को मिलेंगे, और यहाँ पे जो मिलिट्री कोऑपरेशन है इन दोनों कंट्रीज के बीच में वो इम्प्रूव होगा. सो दीज वर द इम्पोर्टेंट आर्टिकल विच वी डिस्कस्ड इन टूडेज न्यूज पेपर. आई होप यू लाइक दिस सेशन. इफ यू लाइक दिस सेशन देन डेफिनेटली लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू फॉर अटेंडिंग दिस लेक्चर.